तो हेलो दोस्तों, आज हम आए थे बाग में। ये देखो कितना घना बाग है। ये भवनपुरी के पीछे, स्टेडियम के पीछे बाग है, जिसे बोलते हैं कुएं वाली बगिया। कुआ ये हैगा। देखो दोस्तों, इतना कबूतर मारा है किसी का। एक गुलाबी बगलों का कबूतर मारा। उस दिन हमारा भी यहीं पर ही मारा था, इस सैमल के पेड़ पे। और ये देखो दोस्तों, दूर से दूर तक वाइट वाइट पर पड़ा हैगा। ये देखो, ये तो कितना पर पड़ा हैगा पैरों में। बहुत कबूतर मारे हैं दोस्तों, परेशान हो गए इन खैरों से मारते मारते। क्या करा जाए आप बताइए, इन खैरों का करा क्या जाए। दिमाग की रेड़ मार दी। देखो अलग अलग कबूतर लाया खैरा, अलग अलग, जिसमें से एक हमारा भी था इसमें, जो हम उस दिन ले गए थे।